दोस्तों कुछ चींटियां अपना खाना लेकर जा रही होती हैं और तभी उनको एक मिठाई का बॉक्स मिलता है जिसके अंदर एक बग भी मौजूद था। जिसके बाद वो चींटियां उस बॉक्स को लेकर जाने लगती हैं और तभी गलती से वो बॉक्स चींटियों से छूट जाता है और जमीन पर गिर जाता है और आवाज सुनकर वहाँ एक खतरनाक छिपकली आ जाती है। उससे पहले हे भोले शंकर, जो भी इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करेगा उसके सभी सपनों को पूरा करना जो चींटियों को खाने वाली होती है। लेकिन तभी बॉक्स के अंदर से वो बग काफी डरावनी आवाजें निकालने लगता है जिससे वो छिपकली डरकर वहाँ से भाग जाती है और वो बग उन सभी चींटियों की जान बचा लेता है।